भाई साहब पढ़ाई लिखाई कितनी भी कर ले, लेकिन असली ज्ञान तो बाहर रह के ही मिल पाता है। ठीक है, लेकिन किताबी भाषा पढ़ के तुम सिर्फ किताबी ज्ञान चाट सकते हो, लेकिन असली ज्ञान जो गहरा से मिलता है ना, बाकी बात है कुछ और है। दुनिया में बहुत सारे लोग हैं, कुछ पढ़े लिखे हैं कुछ अनपढ़ हैं, लेकिन कभी कभी कुछ लोग जो पढ़े लिखे हैं ना, वे उनसे आगे लिखे जाते खुदा, क्योंकि उनके पास अनुभव होता है और ज्ञान होता है। भाई असली ज्ञान जो है ना बाहर रह के ही, और हमें 6 साल हो गए, हम 6 साल में ना, वो लोग हमसे मिले और बहुत डिस्कस